जगतियाल, करीमनगर और पेद्दापल्ली में ज़मीन लरज़ उठी, अवाम में खौफ हरास। जलजले के झटकों के साथ अजीब व गरीब आवाज़ें सुनाई दी। तेलंगाना के अजला जगतियाल पेद्दापल्ली में पीर की शाम अचानक ज़मीन लरजने के वाक़े ने अवाम को खौफजदा कर दिया। मुकामी अवाम के मुताबिक उन्हें मामूली नौयत के जलजले के झटके महसूस हुए, जिसके बाद लोग घबरा कर घरों और दफातर से बाहर निकल आए। ऐनी शाहिदीन ने बताया कि सिर्फ ज़मीन में लर्जिश ही नहीं बल्कि एक धमाका नुमा अजीब गरीब आवाज़ भी सुनाई दी, जिसने खौफ में मज़ीद इजाफा कर दिया। यह आवाज़ कई इलाक़ों में बैक वक्त सुनाई दी, जिससे मुकामी सतह पर चीमा गोइयाँ शुरू हो गई। जलज़ले की शिद्दत और मरकज़ के बारे में ताहाल जलज़ले पैमा मरकज़ या महकमे मौसमियात की जानिब से कोई सरकारी बयान जारी नहीं हुआ है। ज़िला इंतज़ामिया ने फौरी तौर पर सूरत हाल पर नज़र रखते हुए फील्ड स्टाफ को चौकस कर दिया है। जगतियाल के बाज़ इलाक़ों जैसे धर्मपुरी, कोरटला और मेटपल्ली में ज़्यादा झटके महसूस किए जाने की इत्तलात मिली हैं। सोशल मीडिया पर भी अवाम इस वाक़े पर शदीद रद्दमल ज़ाहिर कर रहे हैं और कई लोगों ने वीडियोज़ और तस्वीर शेयर की हैं जिनमें अवाम को घरों से बाहर निकलते देखा जा सकता है। करीमनगर के सुल्तानाबाद, वेमुलवाड़ा, सिरसिल्ला और निर्मल के खानापुर, कड़म, नीज़, मंचरियाल ज़िले के जन्नारम इलाके में महसूस किए गए। ज़मीन के अचानक लरज़ने से अवाम में खौफ की लहर दौड़ गई और लोग जान के खौफ से अपने घरों से बाहर निकल कर खुले मैदान और सड़कों पर जमा हो गए। माहिरीन का कहना है कि अगरचे के इब्तदाई तौर पर ये झटके मामूली नौयत के मालूम होते हैं, लेकिन ज़मीन के अंदरूनी परतों में तब्दीली की अलामत हो सकते हैं। महकमे जियोलॉजी के माहिरीन से भी रब्ता किया जा रहा है ताकि किसी मुमकिन ख़तरे से कबल ही एहतियाती इक़दामात इख्तियार किए जा सकें। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए फ्लैश 9 न्यूज़। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।